अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उम्मीद करता हूँ आप सब खैरियत से होंगे। दोस्तों, अगर आपने हमारे इस चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी चैनल को सब्सक्राइब कर लें और साथ में लगे बेल आइकन को जरूर प्रेस कर लें ताकि हमारी आने वाली इस तरह की न्यू वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुँच सके। कसूरवार कौन है? हु इज टू ब्लेम? हु इज टू ब्लेम? हकीकत में वो आपके बगैर नहीं जी सकता। एज अ मैटर ऑफ फैक्ट ही कैन नॉट लिव विदाउट यू। एज अ मैटर ऑफ फैक्ट ही कांट लिव विदाउट यू। उसने उसे बाजू से पकड़ा और धक्का देकर कमरे से बाहर कर दिया। ही ग्रैब्ड हर आर्म एंड हसल्ड हर आउट ऑफ द रूम। ही ग्रैब्ड हर आर्म एंड हसल्ड हर आउट ऑफ द रूम। हम उसे बचाने के लिए अपनी जान की बाजी लगा देंगे। We will risk our lives to save her. We will risk our lives to save her. मुझे पहले पानी से बाहर आने दो। Let me come out of the water first. Let me come out of the water first. जब मैंने बच्चे को देखा तब वो रो रहा था। When I saw the child, he was crying. When I saw the child, he was crying. कमर के शदीद दर्द के बावजूद वो खेलता रहा। Despite the terrible back pain, he kept on playing. Despite the terrible back pain, he kept on playing. मेरे अकाउंट में पैसे क्यों ट्रांसफर किए गए होंगे? Why will the money have been transferred to my account? Why will the money have been transferred to my account? तुम दरवाजा क्यों नहीं खोल रहे हो? Why are you not opening the door? Why are you not opening the door? मैं उसे 6 महीने से जानता हूँ। I have known her for 6 months. I have known her for 6 months. हम 2 बजे पार्क में घूम रहे थे। We were walking in the park at 2 o'clock. We were walking in the park at 2 o'clock. यहाँ तमाशा मत करो। Don't create a scene here. Do not create a scene here. मैं आज बाजार से खरीदारी करूँगा। I will shop at the market today. I will shop at the market today. मेरा सर चकरा रहा है। I am feeling giddy. I am feeling giddy. हंगामा मत करो वरना किसी को कुछ नहीं मिलेगा। Don't fuss, else no one will get anything. Do not fuss, else no one will get anything. मैं आपको कैसे पुकार सकता हूँ? How can I call you? How can I call you? माफ कीजिएगा, मुझे आपका नाम याद नहीं। I am sorry, I don't remember your name. I am sorry, I do not remember your name. मैं उसके टुकड़े टुकड़े कर दूंगा। I will break her in pieces. I will break her in pieces. तुम लगते क्या हो मेरे? Who are you to me? Who are you to me? क्या तुम शर्मिंदा नहीं हो? Are not you ashamed? Are not you ashamed? मुझे तोबा करने का सिर्फ एक मौका दे दो। Give me just one chance to repent. Give me just one chance to repent. फ्लाइट का किराया ट्रेन के किराए के बराबर होगा। Flight fare will be equal to train fare. Flight fare will be equal to train fare. अगर जरूरत पड़ी तो वो भी। If it's necessary, even that. If it's necessary, even that. तू जैसे सांप को कुचल देना चाहिए। A snake like you must be crushed. A snake like you must be crushed. किसी मदद की जरूरत हो तो बताना। If you need any help, let me know.
इफ यू नीड एनी हेल्प लेट मी नो। अजनबियों के सामने बेइज्जती ना किया करो। स्टॉप एम्बैरसिंग मी इन फ्रंट ऑफ स्ट्रेंजर। स्टॉप एम्बैरसिंग मी इन फ्रंट ऑफ स्ट्रेंजर्स। तमाम मुलाजमीन वर्कशॉप में हिस्सा लें। ऑल एम्प्लॉयज शुड पार्टिसिपेट इन द वर्कशॉप। ऑल एम्प्लॉयज शुड पार्टिसिपेट इन द वर्कशॉप। उसने मेरा साथ दिया था तो मैं भी उसका साथ दूंगा। He supported me, so I will support him too. He supported me, so I will support him too. काश मेरे पास मोबाइल होता। I wish I had a mobile. I wish I had a mobile. तुमने कब से सिगरेट नहीं पी? Since when have you not smoked? Since when have you not smoked? भागने की सोचना भी मत। Do not even think about running away. Don't even think about running away. वो उसे रुला चुका है। He has made him weep. He has made him weep. फिर मिलेंगे। Meet you again. Meet you again. किस तरह की चाय बनाई है तुमने? What kind of a tea have you made? What kind of a tea have you made? क्या तुम में अपने वालिद को जवाब देने की हिम्मत है? Do you dare to answer your father back? Do you dare to answer your father back? तुम्हें शहर कैसा लगा? How did you like the city? How did you like the city? मुझे छूने की हिम्मत मत करना। Don't dare to touch me. Do not dare to touch me. तुम सबको परेशान क्यों कर रहे हो? Why are you bothering everyone? Why are you bothering everyone? जहां कहीं भी तुम जाओगे वहां मुझे पाओगे। Wherever you go, you will find me there. Wherever you go, you will find me there. वो किसके लिए इतनी दूर गया? For whom did he go so far? For whom did he go so far? वो मदद के लिए मेरे पास आए थे। They came to me for help. They came to me for help. So friends, ये थी हमारी आज की वीडियो। जितने भी sentences हमने इस वीडियो में यूज किए हैं, इनका इस्तेमाल हम अपनी डेली लाइफ में बहुत ज्यादा करते हैं। तो दोस्तों, जितनी ज़्यादा आप इन सेंटेंसेस की प्रैक्टिस करेंगे, उतना ही जल्दी आपकी स्पोकन इंग्लिश इम्प्रूव होगी। सो फ्रेंड्स, अगर वीडियो थोड़ी सी भी यूज़फुल लगी तो प्लीज़ हमारे इस वीडियो को लाइक करें और इसे अपने दोस्तों के साथ भी शेयर करें। तो दोस्तों, मिलते हैं अपनी नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।